दिल्ली में आपका स्वागत है। तो हम पहुंच चुके हैं दिल्ली और ये है दिल्ली दिल वालों की। हम चले अपने काम पर, कुछ और मेरे कलीग्स भी आ रखे हैं, उनके साथ में मिलकर के हम जा रहे हैं कहीं कुछ खास जगह पे। लेट्स गो एंड वॉच इट। वेलकम टू दिल्ली, वेलकम टू दिल्ली। ठीक चले, चलो। हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज राइड विद सोल्जर। आपका अपना अभी भाई, नया दिन नई सुबह। हम लोग पहुंच चुके हैं दिल्ली, जैसे कि आपको मालूम है। सो मैं दिखाना चाह रहा था मेरा रूम। दिस इज माय ब्यूटीफुल स्मॉल रूम। ये है इधर कपड़ा रखने के लिए मेरी जगह। सो ऑल माय लगेज इज गोना बी है, आई मीन इट इज ऑलरेडी है। दिस इज अ स्मॉल वंडरफुल लवली वॉशरूम। Looks good, and this is my bedroom with bars। और यहाँ की एक स्पेशल चीज़ दिखाऊं जो कि मेरे रूम से दिखाई देती है। आइए, ऑल ग्रीनरी है एंड वो सामने में आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे, वो है हुमायूं टॉम। और ये पूरा दिल्ली का व्यू। ये बात अच्छी है दिल्ली में कि यहाँ पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें नहीं है, नहीं तो कुछ भी नहीं दिखाई देता। हम हैं 5th फ्लोर पे, तो हमको इतना व्यू दिखाई दे रहा है। अगर आप मुंबई में 5th फ्लोर पे हो तो मुंबई में 5th फ्लोर पे कुछ भी व्यू दिखाई नहीं देता। सो दिस इज हाउ इट इज। लेट्स गो डू समथिंग एल्स। गुड मॉर्निंग लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज राइड विद सोल्जर। ये है अपना व्यू। वो सामने लोटस भी दिखाई देता है यहाँ से। लोटस ओ सामने में लोटस टेम्पल भी दिखाई देता है यहाँ से हुमायूं। और ये राइड विद सोल्जर भी दिखाई देता है। ये है अपना बेडरूम एंड द टाइम इज़ ओवर। टाइम टू चेक आउट फ्रॉम दिस होटल एंड मूव टू बैक टू पवेलियन मुंबई। बट मुंबई जाने से पहले कुछ काम है, वो भी करना बाकी है। और काम ही काम। एंड नाउ वी जस्ट पैक माय बैग। बैग पैक हो चुका है। इस होटल की अच्छी सी याद लेके जा रहा हूँ। मेरा शॉर्ट्स देखना मत भूलना, उसके अंदर मैंने कुछ गजब की चीज़ रिकॉर्ड की है इस होटल के बारे में। दिस इज़ अ फाइन एंड नाइस 5-star होटल इन दिल्ली एंड ऑल ओवर इंडिया। द ओबेरॉय का नाम तो सब जगह सुना ही होगा आपने। बट इसके अंदर कुछ खास हुआ था मेरे साथ, जो मैंने रिकॉर्ड किया था। मैं नहीं पोस्ट करना चाहता था। क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता किसी की वजह से मेरा नाम, अभी मेरे वजह से किसी का नाम खराब हो। बट अनफॉर्चुनेटली उनका बिहेवियर ठीक नहीं था, इसलिए फिर मुझे पोस्ट करना पड़ेगा। सो वॉच इट एंड चलो चलते हैं मुंबई की ओर। विस्तारा yes। Now going to kindly contact your transport for any assistance। On behalf of Vistara, we wish you a relaxing flight with all India's best airlines। You know what is this happening? This is AC का जो फ्लो आ रहा है ना, now I want to tell you one thing कि मेरे ज़िंदगी में सबसे बुरा काम एक हुआ है। एयरलाइन वालों ने मेरे बाजू में आज तक कभी लड़की नहीं बिठाई। हमेशा ऐसे लोग बिठाए, आज तक कभी भी आज तक कभी भी लड़की नहीं बिठाई मेरे बाजू में। सब हर बार लौंडे बैठते हैं और मेरी वाइफ इससे खुश होती है। She is happy। They know your taste। No, I don't taste like this। I don't like this taste। भरने की तैयारी में कृपया साथ लाए हुए सामान को उसी सामान कक्ष में या सामने वाली कुर्सी के नीचे रखें। कुर्सी सीधी कर लें, कुर्सी की पीठी। Let's go to Mumbai।
We are in the hotel room and this is bathroom looks like. This is Bahubali. That's my sweetest room. We are in Taj Lands in Mumbai. Rather than going home, I'm staying in the hotel. यहाँ से बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दिखाई देता है जो कि अभी नहीं दिखाई दे रहा है, बट आई एम श्योर कि यहाँ से जो नज़ारा दिखेगा वो मैं आपको कल सुबह दिखाऊंगा. सो तब तक के लिए रहिए मेरे साथ. स्टे ट्यून्ड, स्टे विद मी. लव यू ऑल. जय हिंद, जय भारत. आपका अपना आर्मी भाई. प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माई चैनल. अभी ये ब्लॉग ख़त्म नहीं हुआ है, कल फिर से हम यही ब्लॉग आगे बढ़ाएंगे. बाय, लव यू. हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज लाविश सोल्जर. ये है मेरा रूम और मैंने बताया था कि इस रूम से बहुत ही प्यारा सा नज़ारा दिखाई देता है और वो नज़ारा है ये. अभी तो मैं आपको ये नज़ारा दिखा रहा हूँ, बट याद रखना ये नज़ारा मैं आपको बाद में भी दिखाऊंगा शाम को, बिकॉज शाम को सनसेट यहाँ से बहुत ही प्यारा नज़र आता है. एंड द व्यू इज दिस. Oh ladies and gentlemen, this is lavish soldier back again with you. So ये है वो नज़ारा जो मैं जिसकी मैं बात कर रहा था. सॉरी इतना अच्छा से नज़ारा मैं दिखा नहीं पा रहा हूँ बिकॉज ये नज़ारा कुछ दबा सा है बारिश के मौसम में बादलों की. सो आप देख सकते हैं ये जितना भी दिखाई दे रहा है बहुत ही प्यारा दिखाई दे रहा है. सो हियर वी गो. और आज है 15 अगस्त. यहाँ पर मेरा देश का तिरंगा लहरा रहा है और काफ़ी लोग यहाँ पर घूम रहे हैं. पुलिस ने उधर आगे जाने से मना कर दिया है बिकॉज आगे में शायद से हाई टाइड होने वाली है, इसकी वजह से लोगों को मना कर दिया है बाहर अंदर जाने के लिए और पूरी पब्लिक यहाँ पर खड़ी हुई है. सो ये है अभी का सीन और हम चले अपने काम पर और आप चलिए मेरे साथ. सो तब तक के लिए ये जो ब्लॉग था इसमें मैंने कोई राइड नहीं की, बट आई होप आपको ये मेरा छोटा सा लिविंग स्टैंडर्ड वाला ब्लॉग जो है वो पसंद आया होगा. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. जय हिंद, जय भारत. आपका अपना फौजी भाई, आर्मी भाई, लाविश सोल्जर. प्लीज़ डू सब्सक्राइब. अपने दोस्तों को बोलो सब्सक्राइब करने के लिए और हम चलते कहीं और कुछ और करने के लिए. थैंक यू सो मच. बाय बाय. प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर देना.